गुड इवनिंग एवरीवन, वी आर बैक विद आवर नेक्स्ट एपिसोड ऑफ एस्ट्रो गपशप एंड आई वांट टू वेलकम नवनीत सर एंड ललिता मैम टू ज्वाइन अस फॉर दिस डिस्कशन. हेलो सर, हेलो मैम. एंड टुडे द टॉपिक ऑफ डिस्कशन इज राहु, द नॉर्थ नोड ऑफ द मून. And turn by turn, we will ask our experts the questions which our audience wants to know, like the general questions, not the Kundli ones we usually take. So, head over to Navneet sir. He will give the introduction of the topic, and then I will start asking questions from our experts. Sorry, there was some noise in between, Deepak. I could not hear you properly. Aap kya bol rahe ho? Okay. Sir, I would like to know more about the topic, like Rahu, and then we can begin with our question. Yeah. Okay. So. So wonderful. Thank you for this opportunity, Deepak. And hello, Lalita ji. How are you? So आज का जो हमारा टॉपिक है इज गोइंग टू बी वी आर गोइंग टू बी टॉकिंग ऑन राहु. सो एवरीबॉडी नो राहु, एक ऐसा टर्म है जो हम लोग अक्सर जो है ना, जो एस्ट्रोलॉजी नहीं भी जानता है वो भी राहु और केतु का जो है उन्होंने नाम सुना ही होता है, उन्हें पता होता है कि ये कुछ खराब चीज है. मैं और आज ललिता जी जो आपके साथ जुड़ेंगे, हम इन्हीं चीजों के ऊपर जो है स्पेसिफिकली हम राहु के ऊपर आज बात करने जाएंगे कि व्हाट एग्जैक्टली इज राहु. राहु एक्चुअली है क्या? राहु को हम बेसिकली एक छाया ग्रह बोलते हैं. सो बेसिकली जब हम प्लैनेट्स की बात करते हैं, सो वी आर टॉकिंग अबाउट फिजिकल प्लैनेट्स लाइक सैटर्न, जुपिटर, मार्स, वीनस, मर्करी. दे आर फिजिकल प्लैनेट्स. दे आर दोस सेलेस्टियल बॉडीज जो एक्चुअली आसमान में है, आप देख सकते हैं उनको. राहु और केतु जो है वो शेडोई प्लैनेट्स है, उनको हम छाया ग्रह बोलते हैं क्योंकि ये मैग्नेटिक एनर्जीज है और इनको जो है हम देख नहीं सकते हैं, लेकिन वो इतनी पावरफुल है कि उनके कारण जो है एक्लिप्स लगते हैं. आप ये देखिए कि हमारी दो ल्यूमिनरीज हैं, सूर्य और सेकंड ल्यूमिनरी है हमारी मून, उसको भी जो ग्रहण लगता है जिसको हम एक्लिप्स बोलते हैं, वो भी जो है वो जब वो राहु केतु के एक्सेस में आ जाते हैं तो उनको ग्रहण लग जाता है. सो ये इतनी पावरफुल है कि आप ये देखिए कि अगर ये सूर्य और चंद्रमा को ग्रहण लगा सकते हैं तो इसका प्रभाव हमारे जीवन में, हम तो एक साधारण मनुष्य है, और इनका प्रभाव हमारे जीवन में कितना ज्यादा हो सकता है वो हम इस डिस्कशन में एक बहुत यू नो इंटरेक्शन है उसमें हम जानने की कोशिश करेंगे कि कितना हम लोगों को इंपैक्ट करता है. और स्पेसिफिकली हम हाईलाइट करेंगे इसका जो है मैरिज के ऊपर, करियर के ऊपर, बिकॉज ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है हमारे लाइफ में. और आखिर में we are also going to talk on ki inki kya remedies hum kar sakte hain. so basically aaj ka deepak hamara focus is going to be rahu. what exactly is rahu? okay sir, so you give a good introduction to our audience and we can begin with our question session. and first question I would like to ask from Lalita ma'am. And as sir explained the overall thing of Rahu, the first question is, ma'am, is Rahu a good or bad planet? Because this is a general question which our audience, like, they text us often. So please enlighten us. See, there is a misconception that Rahu and Ketu are bad planets. There is something called functional benefic and functional malefic. Natural benefic and natural malefic. So if you talk about natural malefic planet, malefic planets, Rahu and Ketu come under natural malefic planets. But that never means that these will always cause problems in the lives of people who are running the Mahadasha or Antardasha of these planets, or when these planets or Rahu and Ketu transit certain cusps in their chart. It depends on where this Rahu is placed, because it doesn't have its own individual existence. It's just a
copycat kind of. Wherever it is, it will copy the sign lord. It will give the results of the planets with which it is conjunct. It will give the results of the planets which it is aspecting. So there are many people who have been very successful in their Rahu Mahadasha. That depends on where Rahu is placed in the chart. So you cannot make a single statement that Rahu is a bad planet or Ketu is a bad planet. Now, as Sir mentioned, these don't have physical bodies. They are points of intersection. You take the ecliptic and the moon's path, there are two points of intersection. The northern node or the ascending node is called Rahu, and the other one, southern node, is called, or the descending node, is called Ketu. Now, when you look at the Navagraha Purana, in that you will have the story of these two being a single Rakshasa Swarabhanu who attempted to consume nectar, and then with the Vishnu Chakra, this Rakshasa was beheaded. And the head and the rest of the body got separated. The head is what is called Rahu, and the remaining part of the body is called Ketu. So there is a significance to this, that wherever Rahu is present, it has only the head. That means there is no rest of the body, there is no stomach, nothing. So whatever quantum of anything that you put into the mouth, it's not going anywhere. So you will not be satisfied. So wherever Rahu is, if Rahu is in the second cusp, one will not be happy with whatever amount of wealth one earns. So that's a figurative meaning of the dragon's head and remaining part of the body being Ketu. So it depends on where exactly these planets are, Rahu and Ketu are placed. And then you can say whether it is a benefic or not. Just like to add, Jason Rinta ji ne bataya ki Rahu jo hai wo, माई एक्सपीरियंस टेल्स मी कि कोई भी ग्रह जो है वो अच्छा या बुरा नहीं होता. जनरली एक परसेप्शन बनी हुई है कि राहु मतलब खराब है. राहु जो है वो अगर आपकी, फॉर एग्जाम्पल अभी हम आगे जाके डिस्कस करेंगे स्पेसिफिकली उसका 10th हाउस में आपको डिस्टर्बेंस करता है, या लाइक कि 10th हाउस जो है करियर का है और वहां पे राहु की प्लेसमेंट है, तो वो आपको you will never be satisfied. So, आपको ओवर एम्बिशियस बनाता है. अगर आपका सेकेंड हाउस में है, जो सेकेंड हाउस होता है आपके फाइनेंसिस का, आप अबंडेंस ऑफ मनी कमाने की इच्छा रखते हो. यू नो यू आर ऑलवेज मोर इनटू दैट मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड बिकॉज इट इज एट द एंड ऑफ द डे इट इज अ मटेरियलिस्टिक प्लैनेट एंड वी आर लिविंग इन अ वेरी मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड टूडे. आजकल सबको जो है मटेरियलिज्म, मटेरियलिस्टिक चीजें चाहिए. आपको बंगलो, गाड़ी, यू नो यू वॉन्ट टू हैव बिग हाउस, big enormous back balance. Nobody wants to live a very spiritual life. So Rahu की चीजों को हम obtain करना चाहते हैं. और Rahu जो है, अगर आपकी कुंडली में certain जगह पे, जैसे उन्होंने समझाया आपको कि अगर वो placed हो, तो आपको life में जो आपकी जो materialistic desires है उनको वो fulfill कर पाए. तो अगर आप ambitious हो life में, आप wealth कमाना चाहते हो life में, आप grow करना चाहते हो, so Rahu can be very, actually very helpful. For example, I'll give you a small example how Rahu is so powerful in the you know horoscope of people who are in the political arena, jo politics mein jaate hain, especially unka Rahu jo hai, agar wo 4th house ya 10th house pe ho aur wo bahut zyada impactful hai, to they can attain lot of you know jisko bolte hain ki seniority in their political career. So Rahu, just to point blanks kehna bilkul galat hota hai ki Rahu kharab hai ya Rahu bilkul hi satyanash karta hai, aisa kuch nahi hai. Rahu can, agar wo Rahu dene pe aapko aayega to bahut aapko bahut uchai bhi de sakta. Deepak ji sir, thank you itne acche se samjhane ke liye. Nanit sir and Lalita ma'am, तो एक स्मॉल सा क्वेश्चन था कि हमने, ठीक है आपने बताया राहु के बारे में, बट ये सिर्फ हमारी वैदिक एस्ट्रोलॉजी में ही है कि वेस्टर्न में भी राहु का जो है सिग्निफिकेंस होता है? तो बेसिकली यू टेकिंग राहु जी वन बाय वन? या आई डिडंट नो, आई एम गेटिंग वेस्टर्न, इट इज देयर इन वेस्टर्न आल्सो, बट देन द टर्मिनोलॉजी इज नॉट राहु एंड केतु.
they just call them nodes. Calculation is done, and you just as we have mean Rahu and mean Ketu, they also have mean Rahu and mean Ketu. That is based on the longitude of these two nodes. One is the average, which is the mean, and true is the exact point where these nodes fall. So it is there in Western astrology as well, but they don't use the terminology that we do. Yeah, but they call it The effect of these planets will be there on people wherever they are, irrespective of whether they are in the west or east. This is correct. Yeah. So, Damini sir, you were saying something? मैं यही बता रहा था कि वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी में भी फॉर एग्जांपल आपको जो है ये उसको जो है ना वहाँ पे नॉर्थ नोड ऑफ द मून को जो है वो राहु बोलते हैं और केतु विल बी द साउथ नोड ऑफ द मून. सो अगर आप वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी चार्ट देखोगे उसमें नॉर्थ नोड को इज राहु. यू बी सो सरप्राइज कि नॉट ओनली वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी इवन चाइनीज एस्ट्रोलॉजी में विच इज वेरी सिग्निफिकेंट. चाइनीज एस्ट्रोलॉजी जो होती है वो बहुत पॉपुलर है यू नो इन चाइना एंड सिंगापुर एंड थाईलैंड एंड दोस दैट एरियाज. वहां पे भी जो है राहु केतु इज देयर एंड वहां पे दे कॉल इट एज ड्रैगन हेड एंड ड्रैगन टेल. तो हर जगह पे देखो उनका अपना एक उसको उसको उनका अपना एक तरीका उनकी यू नो हाउ दे वुड रेफर टू इट बट दैट सेम थिंग दे आर ऑल्सो स्टडिंग. सो इट इज पार्ट ऑफ अगर ग्लोबली अगर हम देखें एस्ट्रोलॉजी जो है में राहु केतु का जो इम्पैक्ट है वो हर स्कूल ऑफ एस्ट्रोलॉजी इज एक्चुअली गुड स्टडी. ओके यस दिस इज ट्रू एंड दिस वाज इंटरेस्टिंग लाइक थिंग लाइक यू टोल्ड अस अबाउट द ड्रैगन हेड एंड ड्रैगन टेल एंड ओके सो गोइंग टू आवर नेक्स्ट क्वेश्चन. आई लाइक वर्किंग विद इन सिबल आई लाइक many astrologers told us like the first house of a person is very important, right? Though other houses as well, but what's the impact of Rahu in the first house? I would like to know. Hello, who is am I to answer this question? Yes, you can obviously. Before I answer this question, I know many of the audience will be watching, and they would many of them probably or some of them might be having Rahu in their Lagna, and they might be waiting to listen to the answer. But before I answer that question, I would like to mention the importance of Bhava chart and then answer this question. Now, generally, people look into the Rashi chart as soon as the horoscope is made, and then they start looking at the placement of the planets. But check whether Rahu is really in the Lagna or not. The ascendant, whatever is the number of degrees of ascendant, whether Rahu is placed after that or before that, you please check. First, you have to check whether it is really present in the first house or not. Let us say somebody is a Makar Lagna person. Capricorn ascendant, and the ascendant is starting around 15 degrees or so. If Rahu is at 2 degrees in Capricorn, you cannot call Rahu to be present in the first cusp. Just because it is in Capricorn, you cannot consider that to be present in the first cusp. It is considered to be, should be considered to be present in the 12th cusp. It will give only 30% result as being present in the Lagna. So now Rahu being in Lagna will act as the Lagna Lord. So it is going to give benefic results. I cannot say 100% they will only be benefic results, but the positive aspects will be the person who has Rahu in Lagna will be very courageous, will have an attractive personality, will have a target-oriented approach, and mostly Rahu in its Mahadasha or Antardasha will confer benefic results. The person will have a high levels of self-confidence, and so that creates a good public image. But the negative aspect is Rahu being in the Lagna will make the person very self-centric. The person may be insensitive to the grief or the pain of the opposite person. So this is the negative aspect of it. Otherwise, Rahu in Lagna is good as far as the image in the society, the fame, name, and success is concerned.
for this like this yuga, Rahu is very important, right? Yeah, Rahu represents all foreign objects, the electronic devices, allopathic medicine. All these things are represented by Rahu. So Kali Yuga, of course, has got, but then single planet doesn't give any effect any time. Let us say somebody is doing Rahu Mahadasha. When it starts, you have all Rahu, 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 Rahu. Mahadasha is Rahu, Antardasha Rahu, Pratyantar Rahu, Sushmadasha, Prantasha, everything is Rahu. It will not be able to give anything. Okay. Single planets cannot give any Okay. result. So the person who has Rahu in Lagna should also have Rahu in the dashas running, at least in the Antardasha or Pratyasha, not Mahadasha. Along with the Mahadasha Lord supporting it. Whatever result they are expecting Rahu to give, first the Mahadasha Lord should support it. Otherwise, they will not get the results. And Rahu will also give the results of the star in which it is with the Nakshatra Lord of this. Rahu is also to be considered. That is more important, wherever it is. Wow. So, Nandita, you would like to say anything before I go to next question? So बेसिकली जो से ललिता जी ने कहा है, मैं वो इसी के ऊपर थोड़ा सा और इलाबरेट करता हूँ. आई मीन शी इज कवर्ड ऑलमोस्ट एवरीथिंग, बट देखो राहु जो है ना इज अ प्लैनेट ऑफ ऑब्सेशन, इट इज अ प्लैनेट ऑफ लाइक वी सेड एम्बिशन. It is your desire. It also brings illusions and confusions at times. So when Rahu is in the first house आप क्या हो, आपका तन है, आपकी बॉडी है, इट्स योर पर्सनैलिटी. सो यहाँ पे राहु जो है ना आपको ओवर एम्बिशियस बनाता है. जनरली देखा गया है जब राहु इन द फर्स्ट हाउस होता है, सो दोज पीपल यू नो दे वॉन्ट दे चैलेंज देयर ओन एबिलिटीज. तो दे हैव दिस काइंड ऑफ, दे आर नेवर सेटिस्फाइड विद स्मॉल थिंग्स इन लाइफ. दे आर ओवर एम्बिशियस. अगर उनके जैसे फॉर एग्जाम्पल इफ यू नो 100 मार्क्स का पेपर है तो उनके 95 भी आ रहे हैं ना, येट दे विल बी टोटली अनसेटिस्फाइड. दे विल से नहीं, मेरे 5 नंबर क्यों कटे, मेरे को वो 5 नंबर चाहिए थे. तो उन्होंने अचीव जो किया है उससे कभी वो खुश नहीं रहते हैं. वो 5 जो उनको नंबर नहीं मिले, जो उन्होंने अचीव नहीं किया है उसी को लेके वो दुखी रहते हैं. तो एक तरह की पर्सनालिटी है. दे आर ऑलवेज वेरी लाइक शी राइटली सेड इट्स, और दे आर ऑलवेज वेरी सेल्फ सेंटर्ड. दे वॉन्ट कि उनको जो है इन टर्म्स ऑफ उनको क्या मिल रहा है, उनकी क्या प्राप्ति हो रही है हर चीज में. हर कब अगर वो किसी मीटिंग में जाएंगे तो दे विल से ओके व्हाट आर दे बेनिफिटिंग. इफ दे आर इन अ सोशल ग्रुप दे विल ओनली गो वे दे फील देयर इंटरेस्ट इज लुक्ड इनटू. यू नो दे गेट द काइंड ऑफ रिस्पॉन्स, दे गेट द काइंड ऑफ एप्रिसिएशन, दे गेट द यू नो दे बिकम द सेंटर ऑफ स्टेज. सो अगर वो मिलेगा तो देयर राहु इज वेरी हैप्पी विद देम. सो दैट इज व्हाट दे गेट कनेक्टेड विद राहु सो मच. सो दैट थिंग इज यू नो अ वे दैट they like I told you, they are over ambitious, they can be too much involved in materialistic things. So yahi rahu aapko karana hai. And there's one point that I want to add. ये हॉरोस्कोप में इसका प्लेसमेंट ही नहीं, ट्रांसिट में भी जब राहु लग्न से पास होता है तो ये सिमिलर इफेक्ट्स देता है. अगर फॉर एग्जांपल मेरे अब एक रिसेंटली एक क्लाइंट के केतु में राहु की दशा चल रही थी, मैं उस क्लाइंट को तब से दे रही हूँ अपने कंसल्टेशंस जब उसका राहु थर्ड में ट्रांसिट कर रहा था. थर्ड में ट्रांसिट कर रहा था तो मैंने बोला कि यू विल लर्न समथिंग न्यू एंड यू विल बी वेरी हैप्पी अबाउट इट एंड यू विल स्टार्ट बिल्डिंग कैसल्स इन द एयर, बी केयरफुल. तो ही इग्नोर्ड दैट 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 टाइम ही लर्न यूनिक साइन, मीन साइन साइन बोर्ड्स बिजनेस कुछ स्टार्ट किया था नया, तो काफी जल्दी जल्दी ऑर्डर्स आने लगे तो ही वॉज वेरी हैप्पी. मैंने कहा अभी इसका जब ट्रांसिट आपके सेकंड हाउस में होगा तो फिनेंशियल क्राइसिस होगा, बी केयरफुल कहीं पैसा इन्वेस्ट ना करना. तो मेरी बात मानी नहीं, बात मानी नहीं. तो फिर अभी उधार इतना हुआ है, 12 लाख का तो उधार ही पड़ा हुआ है और ब्लॉक्ड पैसा हर जगह से ब्लॉक हो गया है. ब्लॉक पैसा वहीं पे है, ऊपर से और इन्वेस्टमेंट के लिए 12 लाख करीब उधार कर लिया, कहीं इन्वेस्ट करने से मना किया फिर भी सुना नहीं, ये ट्रेडिंग वेडिंग में लगा डाला, उसमें 4 लाख गए. अभी मैंने फिर बोला अभी अप्रैल 30 को जब ये राहु का ट्रांसिट लग्न में होगा तब और भी मुसीबत आएगी सर पे. यू विल नॉट लिसन टू एनीबडी, सो कोई चाहे कितना भी बोल दे,
बट यू यू विल लूज योर पीस ऑफ माइंड. अभी मैंने वॉर्न करके रखा हुआ है, अब ये होगा भी, मुझे कोई डाउट नहीं है. मैं कब से देख रही हूँ राहु का ट्रांसिट चल रहा है. केतु में राहु की दशा चल रही थी, तब दशा में भी जब राहु चले और ट्रांसिट में भी जब राहु इन कष्ट से होके गुजरे तो इसकी इफेक्ट बहुत स्ट्रांग हो जाती है, अदरवाइज इतना नहीं परेशान करता किसी. ओके मैम, ओके. तो तो व्हाट आर द सिम्टम्स, काइंड ऑफ अ साइंस, लाइक जिन लोगों को अभी जिन्होंने कुंडली नहीं दिखाई बट दे आर लिसनिंग दिस सेशन एंड उनको पता हो कि ये कुछ सिम्टम्स है कि जो राहु लाइक इट्स अफेक्टिंग अस, राइट? कुछ ऐसे सिम्टम्स है दीपक? ऐसे हम एक प्लैनेट का बिना कुंडली देखे हम कह नहीं सकते, लेकिन okay. उनकी लाइक फॉर एग्जांपल चंद्रमा से अगर राहु की प्लेसमेंट 8वें प्लेस में हो, चंद्रमा से, लग्न से नहीं चंद्रमा से, ऐसे टाइम पे जनरली ये लोग रिलेशनशिप में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व होके क्लिंगी होके उस रिलेशन से बाहर ना नहीं आ पाते हैं, ना उसमें रह पाते हैं, बहुत बुरी हालत हो जाती है. कि लग्न से आठवें प्लेस में जो कुछ होता है उसका इफेक्ट जो है मन को इतना ट्रबल नहीं करता, चंद्रमा से जब भी होता है तो ये इफेक्ट बहुत परेशान करता है. ये सिर्फ इस प्लैनेट के लिए नहीं, किसी के लिए भी. लग्न से जो इवेंट होता है वो पेन कॉज नहीं करता उतना, उसको लोग जो है डील कर पाते हैं. चंद्रमा से जब यही चीजें होती हैं तो फिर वो बहुत पेनफुल हो जाता है. तो एग्जाम्पल के तौर पे दिया कि चंद्रमा से आठवें प्लेस में जब राहु होता है, ये अष्टम राहु बहुत परेशान करता है रिलेशनशिप में. जितने लोग क्लिंगी नीडी होके किसी को अपना अपना सेल्फ रेस्पेक्ट का कोई नामो निशान नहीं, फिर भी भीख मांगते रहते हैं कि रहने दो, ये रिश्ता बने रहने दो, ये तब होता है राहु की वजह से, पक्का राहु की वजह से होता है. इतना स्ट्रांग इफेक्ट इसका होता है. बाकी प्लैनेट का पता है, वो कहीं भी रहे कुछ भी करे, चंद्रमा से आठ में राहु आया तो परेशान करके ही जाएगा, इसमें कोई डाउट. Okay, ma'am. Dalita, want to say something? Hello. I think network issue. ऐसे ही जब मैं अभी मैंने बोला कि financial crisis वगैरह होती है, ये भी second house से जब गुजर रहा होगा, second house से राहु गुजर रहा होगा तो financial crisis हो सकता है. लेकिन राहु उनके chart में अगर benefit हुआ, functional benefit हुआ, तो second house से transit करेगा तो पैसा देगा. सेकेंड हाउस का लिंक जब 11 के साथ होगा तब पैसा आएगा, 12 के साथ होगा तो खर्चा हो जाएगा. तो ये बाकी एस्पेक्ट्स भी देखने होते हैं. ओके, ओके. तो अकॉर्डिंग टू आवर द क्वेश्चंस, लाइक पीपल आउट ऑफ हैबिट दे आर आस्किंग देयर द क्वेश्चंस स्पेसिफिक टू देम ओनली, बट मैं उनको बताना चाहूंगा कि ये जो है हमारा एस्ट्रो गपशप, ये हर सैटरडे जो है हम लेके आते हैं. अभी हमने लास्ट वीक ही स्टार्ट किया, और ताकि हम अपने जो ऑडियंस है उनको नॉलेज दे पाए एस्ट्रोलॉजी के रिगार्डिंग, सो दैट दे बिकम मोर अवेयर इन देयर डे टू डे लाइफ. एंड इस बार का जो टॉपिक है हमारा वो राहु है. तो क्वेश्चंस ज़्यादातर जो हमारे पास अभी आ रहे हैं वो रिलेटेड टू मैरिज. तो आई वुड लाइक टू आस्क माई लाइक एक्सपर्ट, लाइक कि राहु का मैरिज और रिलेशन क्या ही अफेक्ट होता है, मतलब क्या होता है इम्पैक्ट ऑफ राहु ऑन मैरिज और मैरिड लाइफ जिन लोगों की है उस पर क्या इफेक्ट होता है. तो नवनीत सर, तो राहु, तो दीपक आपने बिल्कुल बताया कि जो मोस्ट हमारे इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट्स है लाइफ में वो है करियर है, फाइनेंसेस है, और सबसे ज्यादा जो रिलेशनशिप है और मैरिज है. सेवंथ हाउस जो होता है हमारे कुंडली का वो हमारे मैरिज से रिलेटेड है. और जब भी राहु की प्लेसमेंट होगी सेवंथ हाउस में, तो जो हम बता रहे हैं ना कि यहाँ पे जो है वही राहु के ट्रेड्स आ जाते हैं. अब यहाँ पे अगर राहु और भी स्ट्रांग है, जैसे अगर फॉर एग्जांपल यू नो एग्जॉल्टेड है, तो और भी ज्यादा वो स्ट्रांग हो जाएगा, वो और ज्यादा इम्पैक्टफुल हो जाएगा. वहां पे उसको जो रिजल्ट है वो बिल्कुल जब सेवंथ हाउस में होता है, देखो सेवंथ हाउस मैरिज का है, तो मैरिज में वहां पे ऑब्स्टिकल्स लेकर आ रहा है, डिलेज लेकर आ रहा है. शादी की जैसे किसी की शादी का योग बड़ा भी हो रहा है, लेकिन वो शादी का जैसे कई बार हम देखते हैं क्या होता है कि रिश्ता तो आ रहा है, सब बात बन रही है, सब कुछ लग रहा है कि यार बस अब तो हो जाना है, लेकिन लास्ट खराब हो जाती है. मैरिज की एज हो चुकी है, मैरिज लेकिन हो ही नहीं पा रही है, तो वो राहु जो है ना वो गड़बड़ करता है. और जनरली जब भी सेवंथ हाउस पे राहु होगा तो मैरिज डिले लेकर आएगा, और तभी हम हमेशा ये
स्पेसिफिकली जब सेवंथ हाउस में राहु होता है, हम ये बोलते हैं कि यहाँ पे जो है आप यू हैव टू बी वेरी केयरफुल, बिकॉज सेवंथ हाउस का राहु डिसेप्शन भी देता है, प्रॉब्लम्स देता है, एक एक्स्ट्रा रिलेशनशिप भी लेकर आ सकता है, क्योंकि व्यक्ति को जो है ही कैन गो आउट ऑफ यू नो योर पार्टनर कैन गो आउट ऑफ योर रिलेशनशिप. सो वी ऑलवेज पुश देम दैट यू हैव टू बी वेरी केयरफुल बिफोर यू डू मैरिज एंड यू शुड ऑलवेज सी एंड डू प्रॉपर हॉरोस्कोप मैचिंग बिफोर एंट्रिंग इन टू एनी अलायंस. सो वो जब खत्म आपका जो राहु होगा उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते, बिकॉज इट्स अ वेरी वेरी पावरफुल प्लेस एंड जो यू हैव टू बी एक्स्ट्रा केयरफुल व्हेन इट इज देयर. एंड वी स्ट्रॉन्गली रिकमेंड कि सम राहु रेमेडीज जो हम बाद में जाकर डिस्कस करेंगे शुड बी डन सो दैट यू नो राहु का जो इम्पैक्ट है वो खराब ना हो. और जनरली देखा गया, पर यहाँ पे एक चीज जो मैंने देखी है, जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, कि राहु जरूर यहाँ पे जो डिले करता है और ऑब्स्टिकल्स लेकर आता है, लेकिन आपको अच्छा परिवार जरूर देता है. शादी में आपको जो है आपको जो लॉज मिलेंगे या वो अच्छे होते हैं, ठीक है ना. लेकिन अब पार्टनर का है, पार्टनर के सेवंथ हाउस में वहां पे राहु बैठा हुआ है, तो उसकी हेल्थ को भी खराब करता है. तो लाइक आई सेड कि आप यू नो यू आर नॉट यू कैन नॉट जस्ट से बिकॉज ऑफ राहु यू नो दीज आर जस्ट जनरलाइज्ड व्हिच आई एम टेलिंग यू, बट यू हैव टू लुक एट द सेवंथ लॉर्ड क्या है, सेवंथ हाउस कौन रूल कर रहा है, कहाँ पे उसकी प्लेसमेंट है, कारक कहाँ गया हुआ है. तो बहुत चीजें हैं जो वो देखनी पड़ती है. बट इन सिंपल टर्म्स राहु इन द सेवंथ हाउस इज नॉट अ गुड पोजिशन. ओके, सो यू हैव एनीथिंग टू से मैम? हाँ, यस, आई हैव वन टू ऐड. ओके, सी अब नाउ राहुस प्लेसमेंट ये सेवंथ हाउस में बैठा है, तो जैसे नवनीत सर ने कहा इन एडिशन टू दोस एस्पेक्ट, सेवंथ हाउस में अगर बैठा है तो सेवंथ हाउस में लेट इज एज्यूम राहु बैठा है सेवंथ में और इलेवेंथ लॉर्ड को देख रहा है और सेकंड लॉर्ड के साथ भी कंजंक्ट है, सम इन सम वे इट इज अ सिग्निफिकेटर ऑफ 2, 7 एंड 11 शादी देगा. लेकिन वो अगर सिक्स्थ लॉर्ड के साथ भी कंजंक्ट बैठा है या किसी तरह से सिक्स्थ के साथ उसका कोई कनेक्शन आता है, तो वही राहु शादी देगा, वही राहु तलाक भी दिलाएगा. मर्क्यूरी राहु के फेज में शादी हो सकती है, फिर केतु राहु में बिछड़ जाएंगे. तो सिर्फ सप्तम भाव में बैठे रहने से जरूरी नहीं है कि तलाक हो जाए. तलाक तब होगा जब सिक्स्थ का सिग्निफिकेशन रन होगा. सेवन का नेगेशन सिक्स होता है. और लेकिन एक बात यह है कि सेवन में सेवंथ कस्ट में अगर राहु बैठा है तो जैसे हमने कहा ये सेटिस्फेक्शन नहीं होती है एक पर्सन को, तो स्पाउस के साथ सेटिस्फेक्शन नहीं होता है, मतलब वो चाहे कितना भी कर ले बोले कि तुमने क्या किया है, तो इस वजह से क्या है वो कंपेटिबिलिटी इश्यूज होती है कि झगड़े और बढ़ते रहते हैं, तो उनको लगता है कि आप सब रहना तो बिता रही, तो वो डिससेटिस्फेक्शन ही कॉज है ये प्रॉब्लम क्रिएट करने का कि सामने वाला चाहे कितना भी करे. सेवेंथ भाव में रहने से मैरिज ही नहीं, बिजनेस भी खराब होती, बिजनेस भी खराब होती. अगर ऐसा बाकी एस्पेक्ट्स भी देखें, अगर 12 के साथ भी अगर आगे कनेक्शन, तो खाली इन्वेस्टमेंट ही करते जाओ पैसे नहीं आएंगे, यू विल नेवर बी सैटिस्फाइड उस एस्पेक्ट में. और बिजनेस ये सारे सेवन मतलब वन टू वन रिलेशनशिप जितने हैं सारे आते हैं. एस्ट्रोलॉजी वॉज देयर इवन वेन मैरिज डिडंट स्टार्ट. मैरिज तो बाद में आई, एस्ट्रोलॉजी प्लैनेट्स का हमारे लाइफ में इफेक्ट तो पहले भी था. तो इट इज नॉट जस्ट द लीगल एक्सेप्टेंस ऑफ टू पीपल डिसाइडिंग टू स्टे टूगेदर, एनी वन टू वन रिलेशनशिप विल बी अफेक्टेड व्हेन राहु इज सिटिंग इन द सेवंथ हाउस. तो जो राहु का इम्पैक्ट है हमारे मैरिज या फिर मैरिड लाइफ पे एंड अदर देन दैट ऑल द एस्पेक्ट आपने वो बता दिया, बट व्हाट अबाउट द करियर? लाइक इफ अ लाइक अ टाइलो स्टूडेंट हैव राहु लाइक, तो मतलब क्या होगा अगर करियर एस्पेक्ट देखते हैं 10th हाउस से. राहु अगर 10th हाउस में बैठा है तो सक्सेस देगा. सी राहु जहां बैठा है दैट विल टेल यू केतु कहां बैठेगा. अगर राहु 10वें भाव में बैठा है तो केतु कहाँ बैठेगा, इट विल सिट इन द 4th हाउस. केतु जहाँ बैठेगा वहां डिटैचमेंट होगी, तो घर में ज्यादा टाइम नहीं देंगे, ये सारा टाइम देंगे ऑफिस में. तो जिनका राहु 10 में होता है, कहते हैं ना राहु जिसके 10 में दुनिया उसके बस में,
टेंथ हाउस में जब राहु आते करियर में तो इट विल गिव गुड सक्सेस स्पेशली लिटरेचर फाइन आर्ट्स इनमें उनका जनरली जो है डोमेस्टिक हैप्पीनेस कम रहता है बिकॉज वो वहाँ केतु बैठा है वहां से वो डिटैचमेंट कराता है प्रोफेशनल सक्सेस आ जाएगी पर्सनल लाइफ उतना अच्छा नहीं रह पाएगा ये ऑफन देखा गया है आई थिंक हमारे राजेंद्र प्रसाद जो हमारे पॉलिटिशियन उनका भी राहु 10th कस्प में बैठा है तो इट विल गिव गुड सक्सेस करियर के लिए तो अच्छा है लेकिन ऑब्वियसली ये जायज सी बात है करियर जिनका बहुत अच्छा होगा उनका पर्सनल लाइफ उतना अच्छा हो नहीं पाता उतना टाइम दोनों और दे नहीं पाते तो जायज है ओके तो आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज कि हमारे जो श्रोता कई बार जब हमारे ऑडियंस उनसे क्वेश्चन पूछती है तो काफी जो लोग है क्या कहते हैं तो उनको बोलते हैं हमारे एस्ट्रोलॉजिस्ट कि आपकी कुंडली में काल सर्प दोष है राइट इज इट लिंक्ड विद राहु और समथिंग आई वुड लाइक टू आस्क बोथ ऑफ यू इज द रिजल्ट ऑफ वंस पास्ट कर्मा एक्चुअली एंड एक्चुअली ओल्ड टेक्स्ट में इसका मेंशन नहीं है करके कहा जाता है इनको बाद में एस्ट्रोलॉजिस्ट ने बहुत सारी कुंडलियां जब देख देख के उनके एक्सपीरियंस से ये जाना सारे प्लैनेट्स जब राहु केतु के बीच में आ जाते हैं यू हैव राहु एंड केतु ऑन वन साइड एंड देन ऑल प्लैनेट्स बिटवीन देम देन यू कॉल दिस इज काल सर्प दोष एंड दिस डज हैव एन इफेक्ट ऑन करियर ऑन हेल्थ ऑन मैरिज लाइफ लव रिलेशनशिप इफेक्ट तो होता है काल सर्प दोष That is true. I have seen people suffering, and those people who have gone to Kalahasti and got some puja done, they have been able to reduce the magnitude of this problem. Any time you do any remedy, वो completely alleviate नहीं होता है, उसका magnitude कम होता है, because जो प्रारब्ध कर्म होगा, उसको तो you will have to experience, go through, तो करना पड़ेगा. ओनली अभी क्या है इफ यू हैव महाकाली ब्लेसिंग्स उसका उस प्रॉब्लम का मैग्नीट्यूड कम होगा अब मान लो एक मेरे कर्म के वजह से आई एम टू बी बिटन बाय अ स्नेक मैंने दुर्गा जी की पूजा कर ली बहुत प्लीज किया उनको तो फिर वो मैग्नीट्यूड कम करके वो सांप से बिच्छू तक लेके आएगी और ज्यादा प्लीज हो गई तो चिंटी तक भी ला सकती है सो दिस इज व्हाट हैपेंस ओके दैट्स व्हाट माय मास्टर एंड आई बिलीव दैट्स व्हाट हैपेंस पूरी तरह से हट जाती है Okay, Naveen sir, would like to say so, anything? Yeah, Kaal, देखो राहु के साथ, because जैसे ललिता जी ने बोला कि राहु जो है हमारे पास राहु एंड केतु जो है हमारे पास्ट लाइफ कर्म के साथ जुड़े होते हैं काल सर्प दोष इज वन ऑफ द यू नो वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग इंडिकेटर्स ऑफ you know struggles in our life not to say ki agar kaal dosh ki kundli mein to aap grow nahi kar sakte ho aisi kundliyan bhi pai gayi hain jaise for example maine jo dekha hai sachin tendulkar is acting one of the kundlis jisme kaal sab dosh hai and yet he has attained enormous height in his career so it is not ki aap but you know as you can see his initial life was quite humble you know but he Despite all the challenges, he you know his strong determination and free will जो होती है life में आपको आगे लेके जाती है जो कालसर्प दोष है वो basically देखो बिल्कुल जैसे उन्होंने बताया हमें कि अगर कोई भी हमारे देखो जितने भी ग्रह अगर वो एक साइड पे राहु और केतु के आ जाते हैं वो फंस जाते हैं तो वो जो है कालसर्प दोष की स्थिति बन जाती है अब यहाँ पे भी कई देखने वाले हैं कई लोग इसको जो है ना पूर्ण कालसर्प दोष बोलते हैं कई लोग इसको आंशिक कालसर्प दोष बोलते हैं जनरली स्पीकिंग आंशिक कालसर्प दोष एक आजकल एक नई टर्म आ गई है वो देखते हैं कि जी लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं था पूर्ण कालसर्प दोष इसमें सारे ग्रह जो है वो फंसे हुए हैं उसमें जरूर यू नो थिंग्स बिकम लिटिल चैलेंजिंग सो इट इज लाइक टू से कि यू नो इन योर गार्डन यू कैन हैव अ फ्लावर यू नो एक बड होता है ठीक है और उसको एक फ्लावर ट्रांजिट जब वो उसकी ट्रांजिशन होती है टू अ प्रॉपर फ्लावर है ना फ्रॉम अ बडिंग रोज टू अ प्रॉपर रोज वो जो है ना वो एस्पेक्ट जो है ना वो कालसर्प दोष के कारण फंस जाता है यानी कि फूल तो है वो लेकिन वो पूरा फूल वो मतलब बड तो है वो रोज का लेकिन वो प्रॉपर फ्लावर नहीं बन पा रहा तो बिकॉज क्योंकि आपके ग्रह जो है वो फंस गए हैं और
जो अच्छी कुंडली हम एक एज एस्ट्रोलॉजर हम बोलते हैं कि जितने वाइड स्प्रेड आपके प्लैनेट्स हो तो उतना ही आपको लाइफ में फल मिलता है, अच्छा फल मिलता है। क्योंकि जहां पे स्थिति ऐसी बन जाती है कि योग बन जाते हैं जिनको हम बोलते हैं कि यू नो वेरियस प्लैनेट्स हो जाते हैं, वहां पे भी अच्छा नहीं माना जाएगा। सो हाउ यू नो हाउ प्लैनेट्स आर एक्चुअली स्पैनिंग आउट इन योर चार्ट, यू नो, सो द ब्यूटी ऑफ योर लाइफ, योर एक्सपीरियंस ऑफ अ लाइफ विल बी वंडरफुल। सो कालसर्प दोष इज वन ऑफ द मेनी मेनी दोषास जो बनते हैं। वैसे सूर्य के साथ अगर I think there's network issue. So we can move to our next question. Okay, and ma'am, you can answer. Yeah. What is the like effect of Rahu in conjunction with like Sun and Moon? Right. When when it is conjunct with Sun, it is going to weaken the Sun. Eclipse कर देगा और क्या? राहु के साथ बैठा सन, वट एवर इज सन द कारका ऑफ, दोज एस्पेक्ट्स विल बी अफेक्टेड। सन इज द कारका ऑफ फादर, सो वो एस्पेक्ट जो है वो डल हो जाएगा। सिमिलरली सन अपना जो सेल्फ होता है सोसाइटी में, जैसे हमारी इमेज बनती है, दैट इज वॉट इज गवर्न्ड बाय सन। अब सन वीक हो गया तो रिकॉग्निशन हमें नहीं मिलती है। जैसे सन डेबिलिटेशन में होता है तो उसकी क्या हालत होती है, कितना भी काम करो, मान लो सन अभी 10th कस में बैठा है और वो डेबिलिटेशन में है, तो कितना भी काम करो पीछे जो आते हैं उनकी प्रमोशन हो जाती, हमारी नहीं होती। तो वैसे ही राहु जो है सन को खराब करेगा, सन को वीकन करेगा, तो सेल्फ आइडेंटिटी अपनी जो है सोसाइटी पे एक छाप हमारी बन नहीं पाती, डिले हो जाती है। लोग हमें रिकॉग्नाइज करके हमारे एफर्ट का जो रिजल्ट हमें मिलना चाहिए वो मिलने में लेट हो जाता है, डिले हो जाता है जब राहु सन के साथ बैठ जाता है। All the karakas governed by sun जो है वो weak हो जाएंगे। अब राहु मून के साथ बैठा है तो ये बहुत बड़ी परेशानी है। अब सोसाइटी में हमें रिकॉग्निशन ना भी मिले तो हम अपनी सैलरी से जिंदगी गुजार लेंगे, लेकिन मून को पकड़ लिया तो फिर तो बहुत मुश्किल होगी। बिकॉज मून रिप्रेजेंट्स योर माइंड, हमारा इमोशनल स्ट्रेंथ वीक हो जाएगा, हमारी एनालिटिकल कैपेसिटी वीक हो जाएगी, बहुत सारे चैलेंजेस आ जाएंगे, फिर डिप्रेशन और कोई एक निर्णय ले नहीं पाएंगे। राहु मून के साथ बैठना इज नॉट गुड। हालांकि डिपेंड करता है कि कहाँ बैठा है। अगर लेट अस से राहु मून के साथ कैंसर में ही बैठा है मान लो, तो ओन साइन ही हुआ तो वहां अब दो मून हो गए, राहु मून को ही कॉपी करेगा, तो अभी वहां दो मून का रिजल्ट आएगा और समझ लो वो कोई अच्छा प्लेस हो गया, 1-4, 7-10 या फिर 2-5-9 जैसा प्लेस कुछ हुआ, अच्छा प्लेस है, तो देन देयर इज नो प्रॉब्लम एज सच। बट अदरवाइज राहु मून के साथ बैठेगा तो थिंकिंग कैपेसिटी को, एनालिटिकल कैपेसिटी को खराब करेगा, इमोशन में भी वो स्ट्रेंथ नहीं रहेगा। जैसे वीक मून होता है नॉर्मली, जैसे अमावस्या के दिन कोई पैदा हो तो जैसे वीक मून होता है कि कोई छोटी सी बात हो गई तो वो बहुत परेशान हो जाएंगे और दे कांट मूव फर्दर इन देयर लाइफ। किसी एक सैड इंसिडेंट से बाहर आने में उनको बहुत वक्त लग जाता है, जल्दी ओवरकम नहीं कर पाते किसी ग्रीफ को। और कुछ कुछ ऐसे होते हैं उनका मून जिनका स्ट्रांग होता है वो बस 2-3 दिनों में उस इंसिडेंट को छोड़ देते हैं, भूल जाते हैं और आगे निकल जाते हैं। ये राहु जब मून को पकड़ के बैठा रहता है और प्लेसमेंट उसकी अच्छी नहीं होती तो फिर वो आगे नहीं बढ़ पाते जिंदगी में, बहुत टाइम लग जाता है उनको। इंटरेस्टिंग। तो आई हैव सीन पीपल लाइक अराउंड within my in my group of friends and something. There's one more point mm-hmm. that I would like to add. Supposing Rahu Moon ke saath baitha hai second cusp mein, aise hi Chandrama jahan baithta hai uske according hum pehchante hain ki kisi ka jo happiness hai wo kis pe depend karta hai. Ab aise hi Chandrama second cusp mein baitha hai to wealth acquisition mein aanand dhoondne ka person, ab uske saath Rahu bhi baith gaya to aur badhayega usko. Okay. What it does, it will increase it many folds. Right. And many times I have heard about Rahu, like it creates illusions, right? Namit sir also once like told us like it creates illusions, right? So what exactly is this? It creates illusion is like
like a mindset of many options or something like what? Please enlighten us with this. सॉल्यूशन इज दे वुड स्टार्ट सम बिजनेस और बिना कुछ एनालाइज किए ये सोचने लगेगा कि अब इसमें बहुत तरक्की करने लग जाएंगे, किसी की बात सुनेगा नहीं, इन्वेस्ट करने लग जाएगा तो सारा पैसा जाएगा जी भाड़ में, आएगा नहीं, कुछ रिकवर नहीं होगा कुछ। तो वो पहले जब स्टार्ट करेगा वो सोच लेगा कि अब मैं 3 साल में तो करोड़पति बन ही जाऊंगा, चाहे कोई कितना भी उसको बोले, वो सुनेगा, ये इल्यूजन है। ओके तो द मीटर ड्यू टू नेटवर्क लाइक दीपक, राहु और चंद्रमा स्पेशली बैठे होते हैं, अगर कथे बैठे होते हैं कुंडली में, तो उसका ना जो प्रभाव है ना वो फेयरफुल हो जाता है, आदमी को डिप्रेशन हो जाता है। सो जैसे कई लोग होते हैं छोटी छोटी चीजों को दिल पे लगा के रखते हैं, तो दैट इज वन थिंग विच इज वेरी बैड इन योर हॉरोस्कोप इफ इट इज देयर इज द राहु सन, राहु एंड मून कंजंक्शन, जिसको हम चंद्र ग्रहण दोष बोलते हैं। अगर वो है और कहीं गलती से आपका चंद्रमा जो है वो भी नीच का है, यानी कि स्कॉर्पियो में है, तो और भी ज्यादा खराब है पर्सन आपको जो है ना। ऐसे क्या होता है कि भाई कई व्यक्ति आपने देखे होंगे वेरी फेयरफुल, डरते हैं, उनके अंदर फोबियाज होते हैं, डिप्रेसिव थॉट्स आते हैं उनको, सुसाइडल थॉट्स आती है, डिप्रेशन हो जाता है। तो दीज आर ऑल क्रिएटेड बाय राहु, और क्योंकि वहां पे कमजोर है चंद्रमा, तो और राहु तो उसको और भी खराब कर रहा है। तो हम जो ये इल्यूजन एंड डिप्रेशन एंड ऑल दीज थिंग्स जिनकी हम बात करते हैं ना, तो वो बहुत ज्यादा हो जाते हैं राहु जो है इज कंजंक्ट विद योर हाउस। ओके ओके तो आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट एग्जैक्टली अ पर्सन हु डजंट एक्चुअली डोंट नो अबाउट मच अबाउट राहु, दो वी आर डिस्कसिंग एवरीथिंग, बट व्हाट ही और शी कैन एक्सपेक्ट इन राहु महादशा, लाइक दिस इज द टाइम पीरियड ऑफ राहु मान इन हिज और हर लाइफ, राइट? एंड सम रेमेडीज। तो देखो ऐसा होता है कि या ललिता जी आप तो क्या होता है कि 18 साल की जो है राहु की महादशा आती है, और ये 18 साल जो है व्यक्ति से जो आप ये देखोगे कि जनरली जो अगर ऑल डिपेंड्स अपॉन द प्लेसमेंट ऑफ राहु इन योर चार्ट, कितना स्ट्रांग है, किन ग्रहों के साथ बैठा है, अगर बैठा है कहाँ पे उसकी जो है दृष्टियां पड़ रही है, किनके साथ वो किस स्टेट में है, और दैट विल एक्चुअली सजेस्ट कि वो लाइफ एक्सपीरियंस आपका कैसे रहने वाला है, कितना इम्पैक्ट जो है राहु का पड़ेगा। 18 इयर्स ऑफ वंस लाइफ इज अ वेरी लॉन्ग पीरियड। तो राहु जो जनरली जो होता है बिगनिंग में आपको जो है आपको लाइफ में बिल्कुल ऊंचाइयां दे सकता है। अगर आप उदाहरण के तौर पे मैं अगर बता रहा हूँ, राहु जो है उसको हम विदेश का प्लैनेट कहते हैं, उसको हम फॉरेन प्लैनेट कहते हैं, जो लोग बाहर जाना चाहते हैं, और कई लोगों जो है वो इच्छा होती है उनकी कि वो बाहर सेटल हो या किसी काम के लिए वो बाहर जाए, तो वो राहु का पीरियड जो है उनको लेके जाता है। राहु का पीरियड आपको जो है ट्रेवल कराता है। राहु के पीरियड में आपको कई मोस्टली आप देखोगे कि राहु के पीरियड जो है इज अ नेचुरल, राहु इज अ नेचुरल कारका फॉर मैरिज। तो जिन लोगों की शादी नहीं हो रही है राहु उसकी शादी कराता है। राहु से जो है यू एक्सप्लोर योरसेल्फ इन द आउटसाइड वर्ल्ड। आप घर के जो प्रोटेक्शन है उस एरिया से निकल के यू मूव इनटू अ वेरी अनप्रोटेक्टिव वर्ल्ड, जहां पे आप नौकरी करते हो, जहां पे आप शादी होती है। तो ऑल दीज थिंग्स जो है ये राहु करा रहा है आपसे। दिस इज अ वेरी लॉन्ग स्पैन, 18 इयर्स इज अ वेरी लॉन्ग स्पैन। सो जस्ट टू जनरलाइज एंड से कि वो 18 साल कैसे रहेंगे, ऑल विल डिपेंड अपॉन कि कौन सी आपकी दशाएं चल रही है, क्या आपकी प्लेसमेंट्स है, करेक्ट। और सबसे इंपॉर्टेंट गोचर में जो है ट्रांजिट में उसकी क्या पोजिशन उसमें में आने वाली है। अगर कुंडली में जैसे बैठा हुआ आपके खराब बैठा हुआ है तो राहु शादी में करा देगा लेकिन डाइवोर्स भी करा देगा, राइट, लेकिन भी आपको जॉब भी दिला दैट्स देगा, लेकिन आपकी फैमिली लाइफ को डिस्ट्रॉय भी करेगा। जो आप हो सकता है ट्रैवल इतना कर रहे हो कि आपकी फैमिली लाइफ को आप टोटली निग्लेक्ट कर देते हो,
आपको जॉब दे देगा लेकिन आपको जॉब में सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगी, आपको जॉब मिलेगा ही लेकिन वहां पे आपको स्टेबिलिटी नहीं मिलेगी। सो राहु जो का जो एक 18 ईयर्स का पीरियड है, ये बहुत आपको अप्स एंड डाउन्स लेके जाए। इट इज नॉट जस्ट यू नो इसकी जो ये चीज है आपको ये पूरा 18 साल मिलती रहती है। इट्स गोइंग टू बी अप एंड डाउन डिपेंडिंग अपॉन द पोजिशन ऑफ राहु इन द नेटिव चार्ट। जी ओके ma'am, you were saying something? Just one point. If it is benefic, as sir said, it would confer wealth, property, recognition, all good aspects. And if it is malefic, obviously, mental agony, challenges, and some inauspicious ceremonies. These are the problems in the home. But when you compare Rahu Mahadasha with Ketu Mahadasha, even if it is a malefic planet in the horoscope of an individual, it is easier to cross Rahu Mahadasha than Ketu Mahadasha because it is that long. 18 साल इतने लंबे होते हैं कि कहीं एक एक्सीडेंट हुआ, फिर गैप आएगा, फिर घर में किसी की डेथ होगी, फिर गैप आएगा, फिर कोई अदर मिशैप। लेकिन 7 साल जो है बहुत शॉर्ट स्पैन होते हैं। केतु की महादशा जब चलती है तो ये लगातार होने लगते हैं। All these events will take place. केतु की वजह से जो होती है, सर्जरी होगी, किसी का डेथ होगा, फाइनेंशियल लॉस होगा, एक्सीडेंट होगा, कारोबार का नुकसान होगा, ये सारे 7 साल में जब एक के बाद एक इतने कम स्पैन में आते हैं तो केतु महादशा को टॉलरेट करना बहुत मुश्किल होता है। स्पाउस के साथ झगड़ा के डिवोर्स व्हाटएवर, केतु महादशा में बहुत सुइसाइड होते हैं। कंपैरेटिवली मैलेफिक भी हुआ तो राहु महादशा को टॉलरेट करना थोड़ा आसान होता है क्योंकि थोड़ा सा फिर सांस लेने के लिए जो है टाइम मिलता है बीच में। तो कोई अगर राहु महादशा रन भी कर रहा है तो उतना वरी होने की बात नहीं है। मैलेफिक भी अगर है so you will have gaps and you will have time to recover from one mishap and then you will have regain the strength to cross the next hurdle. That's what I wanted to add. Yeah, so jaise Lalita ji keh rahe hain ki rahu ka jo prabhav hai uske mahadasha ke duran to wo aapko jo hai bilkul aapko materialist cheeze deta hi deta hai, jaise kisi ki shaadi kara raha hai, naukri de raha hai, aapko ghar se maal leke ja raha hai, lekin jo wo cheeze hai ki wahan pe wo aapki आपके मैरिटल लाइफ को डिस्टर्ब भी कर सकता है, एक तरफ आपको गेंस तो दे ही रहेगा। तो यस यू नो सो इट कैन बी बोथ बेनिफिशियल एज वेल एज इट कैन हैव इट्स नेगेटिव ऑन अ पर्सन। वो चीज तो डेफिनेटली। तो कमिंग टू आवर लास्ट क्वेश्चन राइट एंड व्हिच इज द इंपॉर्टेंट वन आई थिंक आफ्टर द इंट्रोडक्शन पार्ट, इट इज लाइक इफ someone is suffering from rahu or rahu mahadasha or the effects of rahu, so what are the like remedies which they can follow so that jo impact as ma'am ne bataya ki kahan kai bar jaise kuch snake bite hona tha but uski jagah scorpio and then ant right, so aise kaise hamare jo audience hai wo is cheez se benefit le sakte hai ki wo remedies follow kare like right। सबसे पहले तो ये बता दूं कि रेमेडीज उनके लिए काम करेंगी जिनका 159 का लिंक होगा। पहले हॉरोस्कोप में ये चेक करना है कि 15 और 9 का लिंक है कि नहीं। फर्स्ट कस्प का या फर्स्ट कस्प का लॉर्ड या सब लॉर्ड जो भी है उसका फिफ्थ हाउस और 9 के साथ, 9th हाउस के साथ लिंक होना चाहिए तभी रेमेडीज काम करेंगी, नहीं तो रेमेडीज काम नहीं करेंगी। और राहु के लिए रेमेडीज तो है खैर बहुत सारी, कुछ बहुत जीरो कॉस्ट रेमेडीज भी हैं। डोनेशन तो हर प्लैनेट के लिए की जाती है और राहु के लिए ब्लैक ग्राम उड़द दाल की डोनेशन दी जाती है। लेकिन इसको डोनेट करना कब है आपको अपने चार्ट में, किसी ने सैटरडे किया तो जाके सैटरडे कर नहीं डालना, अपने चार्ट में राहु की प्लेसमेंट देखनी है। अगर कैंसर में है तो वो उसका रूलिंग प्लैनेट हुआ मून, मतलब मंडे को जाके करना हो उसका प्लेसमेंट देखना है। अगर जाके कैप्रिकॉन में बैठा है तो रूलिंग प्लैनेट हुआ सैटर्न, सैटरडे करना हो। उड़द दाल की डोनेशन एक रेमेडी है। फिर मंत्र जो नवग्रह स्तोत्र है उसमें हर प्लैनेट के लिए एक श्लोक दिया गया है और उसके सामने नंबर भी लिखे जाते हैं कि कितने बार इसका जाप करना है। 108 बार कर सके तो बहुत अच्छा। जनरली जितने साल की दशा चलती है इन प्लैनेट्स की, महादशा जितने साल की होती है उतना वो नंबर वहां लिखा रहता है। लाइक राहु के लिए
18 बार चांट करना होता है, वो श्लोक जो होता है उसका, अर्धकायम महावीर्यम चंद्रादित्य विमर्दनम सिंहिका गर्भ संभूतम तम राहुम प्रणमाम्यहम, ये मंत्र का जो है जाप करना। और इसकी प्रिसाइडिंग ड्यूटी है दुर्गा जी, तो दुर्गा चालीसा पढ़ना, दुर्गा जी के मंदिर जाना, दुर्गा जी का वर्शिप किसी भी तरह से करना, माता को लाल फूल ऑफर करना, ये कुछ रेमेडीज हैं। इसके अलावा गोमेदिकम कहते हैं, एक स्टोन आता है उसको पहना जा सकता है, डोनेशन में ब्लू क्लोथ दिए जा सकते हैं। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट, वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग्स इज, जो काम नहीं कर रहे हो उन सारे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को निकाल के बाहर फेंक, लैपटॉप काम नहीं कर रहा है उसको उसको दे दो किसी को, बेच डालो या डिस्कार्ड इट, मोबाइल काम नहीं कर रहा, गेट रिड ऑफ ऑल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस व्हिच आर नॉट फंक्शनल, चीजों को हटाना है। एक और रेमेडी है कि बहते पानी में कोकोनट को डाल दे, ये सब है कुछ रेमेडीज। और आप चौंक जाएंगे एक बात में अगर मैं बताऊं कि ये भी राहु की रेमेडी है, आप किसी को चाय भी अगर पकड़ाते हैं तो वो भी राहु का दान होता है। तो किसी को आपने चाय पिला दी, 10 लोगों को आपने चाय पिला दी, सबको चाय की ग्लास पकड़ा दी, वो भी राहु का दान होता है। तो ये सारी रेमेडीज है, मैं ये नहीं कहूंगी ये कर लिया तो बस आपका राहु के साथ प्रॉब्लम खत्म, ऐसा नहीं होगा, मैग्नीट्यूड कम होगा, मैग्नीट्यूड जरूर कम होगा, दिस आई हैव सीन। और एक बात और बता दूं, लोग या मार्केट में यंत्र मिलते हैं और यंत्र को रख के समझते हैं कि इसको हम खरीद लेंगे तो हमारा काम बन जाएगा, यंत्र से यंत्र की पूजा कर लेंगे, यंत्र से बहुत फ्रॉड होता है आजकल मार्केट में, जो अमेज़न में या फ्लिपकार्ट में कहीं भी यंत्र बेचे जाते हैं उनमें सबसे पहले तो बहुत यंत्र का जो संख्या होती है वही गलत होती है। आप टोटल कर लो, वर्टिकल वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल किसी भी लाइन में आप टोटल करें तो ये टोटल शुड बी द सेम, और एक एक प्लैनेट के लिए एक एक नंबर आना चाहिए, डिजिटल रूट एक आना चाहिए, वो उसके हिसाब से नहीं बनी होती। सेकेंडली, यंत्र बनाने की प्रोटोकॉल बहुत कॉम्प्लिकेटेड होती है, उसको सनराइज होने के बाद ही स्टार्ट करना होता है, सनराइज होने के बाद 1 आवर के अंदर बन जाना होता है, जो उसको बनाता है उसको कॉपर की शीट में कम से कम 0.1 mm थिकनेस की शीट में उसको बनाना चाहिए, जो बनाता है उसको खाली पेट नहा के करना पड़ता है, और उसका उसको 3 दिन कम से कम रेस्पेक्टिव मंत्र से चैंट करके एनर्जाइज करना होता है यंत्र को। फिर इसको बनाने के बाद हाथ से छूना मना होता है क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन्स फिर आपके बॉडी में आएंगे, यू विल डिस्चार्ज इट, उसको होल्ड करना मना है, उसको चार्ज कर दिया, फिर उसको कोरियर कर देते हैं, उसको उठा के पटक देते हैं, उसकी कोई पावर नहीं रहती। मार्केट में मिलने वाली जो भी यंत्र होती है वो 0 पावर के साथ आती है, उसको आपको एनर्जाइज करना होगा, अगर उसका तरीका आप ना जाने तो वो यंत्र आपके लिए कोई काम नहीं करने वाला, बेमतलब के पैसे इधर उधर ना डालें, अननेसेसरी फ्रॉड में ना फंसे। एक्सटेंसिव रेमेडीज बताई है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बताया। मैं 2-3 चीजें जो है जस्ट लाइक टू ऐड फ्रॉम माय साइड, कि आप जो राहु का शांति पाठ है वो भी कर सकते हैं, और जो हमारे ज्योतिर्लिंग है वहां जाके जो एक प्रभाव बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाता है, तो वहां जाके अगर करेंगे तो ये बहुत अच्छा माना जाता है। दूसरी चीज जो है राहु का खुद का बीज मंत्र है, वो भी आप चांट कर सकते हैं, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट मैं ये देखता हूँ कि राहु का अगर आपके लिए राहु परेशानियां लेकर आ रहे हैं तो सबसे बढ़िया एंड सबसे इजी जो चीज आप कर सकते हैं वो है राहु हनुमान जी की पूजा। तो आप बेसिकली अगर हनुमान चालीसा पढ़े या सुंदरकांड पढ़े या बजरंग बाण भी पढ़े या सुने, उसने भी जो है राहु आप काम हो जाता है। लास्ट में एक चीज मैं बोलूंगा कि यू नो जस्ट टू ऐड टू व्हाट ललिता जी सेड कि हम दुमेद पहन सकते हैं, there is a little, you know, suppose for the benefit of audience, I bata do ki yantar main banati hu, if they are interested they can get in touch with you. So I just think ki jo dumed hai wo basically jo aapko tab pehna chahiye kyunki agar rahu ki position jo hai aapki kundli mein achhi aur benefit ho, because dekho you have to understand राहु इज अ फंक्शनल मैलिफिक प्लैनेट, और उसको आप जो है अगर आपकी कुंडली में वो कीड़ा लेकर आ रहे हैं, जैसे राहु बृहस्पति के साथ बैठा हुआ है, गुरु चट्टान दोष बना हुआ है, या राहु चंद्रमा के साथ बैठा हुआ है, हमने उसको डिस्कस किया, तो या फिर राहु सूर्य के साथ आके बैठा हुआ है,
सूर्य ग्रहण दोष बना हुआ, उस कंडीशन में जो है आपको कभी भी उम्मीद नहीं करना चाहिए। राहु आपकी कुंडली में बहुत पावरफुल है, जैसे 10th हाउस में है, और आपको और उसको स्ट्रॉन्ग करना है, तब आप बिल्कुल पहन सकते हैं। तो मैं कहना चाहता हूँ कि कौन पहनना है, पहनेंगे तो एक बारी जो है वो पूरा कुंडली का विश्लेषण करके ही आगे बढ़े तो अच्छा रहेगा। बाकी जो है पूजा पाठ तो आप कर सकते हैं, उसमें कोई भी उसका नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं होता है, लेकिन स्टोन्स का डेफिनेटली नेगेटिव इम्पैक्ट हो सकता है, तो उसको चेक कराइए और फिर जो है स्टोन को पहनिए। जी सर, सो दिस सेशन वाज सो फुल ऑफ नॉलेज, राइट, एंड काफ़ी नई चीज़ें मुझे खुद भी बीइंग मॉडरेटर, लाइक आई एम डूइंग दिस सिंस 1 ईयर, तो मुझे बहुत सारी चीज़ें पता चली हैं। तो आई वुड लाइक टू आस्क आर ऑडियंस जो अभी सुन रहे हैं, राइट, एंड जो अभी भी आए हैं लास्ट मिनट पे भी, मैं उनको बताना चाहूँगा कि ये जो सेशन है हमारा, ये फेसबुक एंड यूट्यूब पे होगा, राइट, लाइक आफ्टर दिस वो लाइव होगा, वैसे भी अभी लाइव चल रहा है तो रिकॉर्डिंग वहीं पे रहेगी, आप जब चाहे हर एक चीज सुन सकते हैं। अगर कुछ क्वेश्चंस, क्योंकि स्टार्टिंग में जब हमने स्टार्ट किया था तो सर ने इंट्रोडक्शन दी थी, देन मैम ने बहुत चीजें बताई जो शायद मुझे भी नहीं पता थी, तो आप सुने। एंड दिस सेशन इज ऑल अबाउट राहु एंड हाउ इट अफेक्ट योर लाइफ एंड योर डियर एंड नियर वन, राइट। तो थैंक यू सो मच आप दोनों को कि आपने इतनी सारी नॉलेज हमारे ऑडियंस को दी। थैंक यू सो मच नवनीत सर, थैंक यू सो मच ललिता मैम, थैंक यू ललिता जी, थैंक यू सर। आई वुड लाइक टू थैंक द टीम एंड आल्सो माय मास्टर फॉर मेकिंग मी एलिजिबल टू बी अ पार्ट ऑफ दिस प्रोग्राम। एस्ट्रोलॉजी इज अ बिग ओशन एंड आई एम रियली ब्लेस्ड टू बी अ पार्ट ऑफ दिस प्रोग्राम वेयर अ वेरी सीनियर एस्ट्रोलॉजर इज देयर एंड आई एम शेयरिंग द स्टेज विद हिम। थैंक यू सो मच, you're too good, Lata ji, you have vast knowledge. So, you know, anybody who has knowledge is definitely is respectful and or is earning respect. So it doesn't age, is just a number. ठीक है, तो हमारी ऑडियंस को मैं बताना चाहूंगा कि हम नेक्स्ट वीक फिर से सैटरडे को आएंगे विद आवर न्यू सेशन, right, with our experts. So, okay. Thank you.